सब्सक्राइब कीजिए आमिस टेक स्कूल और प्रेस कीजिए बेल आइकॉन लेटेस्ट टेक्नोलॉजी और लाइफ हैक्स की वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो एंड वेलकम दोस्तों, मैं हूं आमिश और आप देख रहे हैं आमिस टेक स्कूल। दोस्तों आज हम एक ऑडियो प्लेयर पर काम करने वाले हैं, यानी कि आज हम एक ब्लूटूथ रिसीवर को अपने ऑडियो सिस्टम के साथ जोड़ने वाले हैं। साथ ही साथ आपको मैं एक और ट्रिक देने वाला हूं कि आप किस तरह से अपने ऑडियो सिस्टम में बेस को जो है मैनेज कर सकते हैं। यानी कई बार ऐसा होता है कि जब भी आप बेस बढ़ाते हैं स्पीकर का, तो होता ये है कि जैसे ही बेस आता है उसी टाइम आपका जो बेस होता है वो डाउन पड़ जाता है, आपका ट्रांसफार्मर डाउन पड़ जाता है। तो आज हम यही सीखेंगे कि किस तरह से इस बेस वाले प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाए कि बेस बिल्कुल वैसा ही मेंटेन रहे जैसा कि बेस आपको आजकल के जो म्यूजिक सिस्टम होते हैं बाहर के डीजे वीजे उनमें जैसा होता है बिल्कुल वैसा ही मेंटेन रहे। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। उसके लिए सबसे पहले मैं ये बता दूं कि मैं एक ब्लूटूथ रिसीवर को अपने ऑडियो सिस्टम के साथ कनेक्ट करने वाला हूं, जो कि ये है। और मुझे नहीं पता कि आप लोग को ये कितने का पड़ता है, लेकिन यार यहाँ पर जहाँ पर मैं हूँ वहाँ पर मैंने 3 दुकानों पर पता किया। तो पहली दुकान पे मुझे मिला ये 250 रुपये का, यानी मैंने परचेज़ नहीं किया लेकिन मैंने सिर्फ पता किया। तो एक दुकान पर मुझे ये 250 का बताया गया। दूसरे दुकान पे गया तो वहाँ पर 280 का उन्होंने बताया। तो एक और मार्केट मतलब ऐसे ही यहाँ पर है, तो उस दुकान पे मैं गया तो वहाँ पर हुआ कि भाई साहब ये होलसेल रेट पे हम बेचते हैं। तो उन्होंने मुझे ये 200 रुपये का ही दे दिया। तो आपको दिख रहा होगा कि ये एक ब्लूटूथ स्पीकर का रिसीवर है, MP3 प्लेयर, यानी आप इसमें मेमोरी कार्ड और USB कनेक्ट कर सकते हैं, साथ ही साथ ऑक्स और ब्लूटूथ को। तो चलिए अभी बिना समय गंवाएं और अपने इस रिसीवर को कनेक्ट करने का प्रोसेस देख लेते हैं। उसके लिए हम आने वाले हैं अपने ऑडियो सिस्टम पर। तो दोस्तों जैसा कि आपको दिख रहा है कि मैं एक लोकल सोनी का जो है ऑडियो सिस्टम यूज़ कर रहा हूँ, यानी ये कार का ऑडियो सिस्टम है। तो वो भी ये लोकल है यार, फर्जी का साला सोनी इसमें लिखा हुआ है, जबकि ऐसा है नहीं। इसकी कीमत ऑलमोस्ट करीब 800-900 के आसपास थी। और सही बताऊँ तो आज तक मैंने जितने भी ऑडियो सिस्टम ख़रीदे हुए हैं उनमें सबसे बेस्ट मुझे आज तक यही लगा है। और पिछले 1.5-2 साल से मैं इसी को यूज़ कर रहा हूँ अपने सिस्टम के साथ। तो चलिए फिर इसको रिसीवर को जो है कनेक्ट करने के लिए इसको चाहिए होता है 5 वोल्ट। तो मैं आपको बता दूं कि भाई कभी भी आप इसे 5 वोल्ट पर कनेक्ट मत करिएगा। आपको यहाँ लिखा हुआ दिख रहा है 5 वोल्ट, लेकिन कभी भी आप इसे 5 वोल्ट पर कनेक्ट मत करिएगा। कभी भी अगर आपको इसे कनेक्ट करना हो तो 3.5 वोल्ट से ये प्लेट स्टार्ट हो जाती है। तो 3.5 वोल्ट से लेकर के 4 वोल्ट के आसपास तक में अगर आपको वोल्टेज आउटपुट मिल जाता है किसी तरीके से, तो आप उसे ही यूज़ करिए, क्योंकि 5 वोल्ट पर ये बहुत जल्दी फ्यूज़ हो जाता है, बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है यार। तो उसके लिए आपको पता ही होगा कि यहाँ पर एक 7805 की IC लगी होती है जो 5 वोल्ट आउटपुट देता है। नहीं तो आप 7805 का आउटपुट जो है सर्किट डायग्राम नेट पर सर्च कीजिएगा तो आपको वहाँ पर 12 वोल्ट से 5 वोल्ट कन्वर्ट करने का या IC का सर्किट डायग्राम आपको मिल जाएगा। तो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर 5 वोल्ट का जो आउटपुट था उसे मैंने कंट्रोल करके 3.5 से 4 वोल्ट के बीच में ला करके मैंने ये आउटपुट निकाला हुआ है। और साथ ही साथ अगर आपको ऑडियो जोड़ना है तो भाई सिंपल सी बात है, यहाँ पर जो ऑक्स केबल थी यहाँ पर जो लगती थी उसी ऑक्स केबल का मैंने यूज़ किया है, वो यहाँ पर है। और ये पीछे भी होता है, आपको दिख रहा होगा ये यहाँ पर, तो ये पीछे भी होता है, यहाँ से भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। तो मैंने पीछे वाले कनेक्शन से ही इसे सोल्ड करके इस वायर को निकाल लिया है बाहर। तो ये होने वाला है। और साथ ही साथ मैंने आपको बताया था कि आप अपने ऑडियो सिस्टम के जो बेस होता है उस बेस को मेंटेन कैसे रखें कि जब बेस बढ़े तो स्पीकर डाउन ना पड़े। उसके लिए आप सिर्फ एक काम कर सकते हैं भाई, बिल्कुल सिर्फ एक काम। इस 4440 IC वाली प्लेट के साथ एक कंडेंसर लगा होता है जो कि होता है 25 वोल्ट 2200 mF या 4700 mF। तो मैंने क्या किया है कि मैंने 25 वोल्ट को मेंटेन रखते हुए यहाँ पर 3 एक्स्ट्रा कंडेंसर को जोड़ा हुआ है। आपको यहाँ दिख रहा होगा 3 कंडेंसर है यहाँ पर, और ये सोर्स से जुड़ा हुआ है। ये काम सिर्फ इतना करता है कि जिस टाइम बेस बढ़ता है म्यूज़िक पर, सिर्फ उस टाइम ये स्पीकर को बहुत ज़्यादा एम्पियर की ज़रूरत पड़ती है। यानी बेस के टाइम पर स्पीकर को बहुत ज़्यादा एम्पियर की ज़रूरत पड़ती है। तो वो आपका जो ट्रांसफार्मर या बैटरी होती है कई बार वो उतना एम्पियर नहीं पहुंचा पाती, लेकिन ये जो कंडेंसर होते हैं वो अचानक से सिर्फ कुछ सेकंड के यूज़ के लिए ये ढेर सारा एम्पियर स्पीकर तक पहुंचा देता है और उसके बाद ये डिस्चार्ज हो जाता है। लेकिन इसकी क्वालिटी भी यही है कि ये कुछ सेकंड के अंदर ही अपने आप को चार्ज और कुछ ही सेकंड में डिस्चार्ज भी कर लेता है।
तो यही मेरा वो फॉर्मूला है कि जिससे आप अपने बेस को मेंटेन रख सकते हैं और बेस आपका कभी भी डाउन नहीं होगा। तो अब बारी आती है इन्हें सोल्ड करने की। सोल्ड करना बहुत आसान है यार। 5 वोल्ट का कनेक्टर आपको इसके साथ मिला होगा। तो कनेक्टर और ऑडियो के इनपुट के लिए कनेक्टर इन्होंने दिया हुआ है। चलिए फिर इसे जोड़ लेते हैं। और उसके लिए मैंने क्या किया कि एक सिंपल सी पीसीबी उठाया है और उस पर मैंने इसे माउंट कर लिया है। और ये रहा वो कनेक्टर जिसे मैं यहाँ पर सोल्ड करूँगा। तो मैं इसे यहाँ पर कनेक्ट कर ले रहा हूँ। पहले तो ये बात हमेशा याद रखिएगा कि कभी भी इसमें 5 वोल्ट मत दीजिएगा। 5 वोल्ट से तो ऊपर होने ही ना पाए, और अगर दे भी रहे हैं तो 5 वोल्ट से नीचे यानी 3.5 से 4 वोल्ट के अंदर आसपास दीजिएगा आप। तो चलिए फिर इसे अब कनेक्ट कर लेते हैं। वैसे यार मेरी आवाज़ बैठ रही है अब। तो दोस्तों इसे कनेक्ट करने के लिए वैसे तो मैं इस ऑडियो सिस्टम में कहीं पर भी इसे फिट नहीं कर सकता हूँ और मुझे इसे बाहर ही रखना है। तो मैंने क्या किया कि मार्केट से एक ऐसा सिंपल सा डिब्बा परचेज़ कर लिया जो कि कुछ ऐसा होता था, लेकिन कट जाने के बाद ये कुछ ऐसा हो गया। तो चलिए फिर अब इसमें इसे जल्दी से फटाफट फिट कर लेते हैं और इसके बाद इसकी एक्सटर्नल जो वायरिंग है उसे कंप्लीट कर लेते हैं। तो दोस्तों इसके बाद हम कनेक्ट करेंगे इसके पावर केबल को जो कि 3.5 वोल्ट का आउटपुट दे रहा है। तो उसे हम लगा लेने के बाद इसे यहाँ पर स्विच के साथ सोल्ड कर ले रहे हैं। दोस्तों इसके बाद हम कनेक्ट करेंगे अपने इस ऑडियो केबल को जो कि यहाँ पर है। इसका लेफ़्ट, राइट और GND आप हमेशा ध्यान से देख लीजिएगा कि वो कहाँ पर है। तो दोस्तों इसका जो पूरा वायरिंग है वो कंप्लीट हो चुका है और अब बारी है इसे पैक करके टेस्ट करने की। तो फटाफट से मैं इसे पैक कर लेता हूँ। पैक करके इसे टेस्ट भी कर लेता हूँ। इसे देखने में काफ़ी अच्छा और फनी लग रहा है यार, कसम से मुझे पता ही नहीं था। वैसे अच्छी बता दूं कि यहाँ पर एक और डिस्प्ले थी, वो डिस्प्ले फ्यूज़ हो गई, यानी कि यहाँ का जो एक और रिमोट कंट्रोल जो सिस्टम था वो ख़राब हो गया। इसमें ब्लूटूथ तो नहीं था लेकिन बाकी पूरे सिस्टम थे जो कि ख़राब हो चुके हैं। तो इसीलिए मुझे इस एक्सटर्नल को लगाना पड़ गया। दोस्तों मैं इस अपने ऑडियो सिस्टम को हमेशा इसी इन्वर्टर के साथ चलाता हूं, जो कि मैंने आपको बहुत बार बना के दिखाया भी है और समझाया भी है। अब लोग नीचे कमेंट करेंगे भाई आपने इस इन्वर्टर को कैसे बनाया, तो आप वहां पर जाकर के मेरे चैनल के लिस्ट में जाकर के देख लीजिए। तो अब बारी आती है कि ये काम कैसे कर रहा है भाई। तो इसमें लगे हुए हैं 2 एलिगेटर क्लिप्स। इसी की मदद से आप इसको इन्वर्टर की तरह यूज़ भी कर सकते हैं और जब बैटरी निकल जाती है तो ये एलिगेटर क्लिप पर पावर आउटपुट देने लग जाता है। तो मैं इसे रख देता हूँ साइड में और इसके एलिगेटर क्लिप्स को मैं यूज़ करूँगा। तो ये रहे दोनों वायर जो ऑडियो सिस्टम के साथ हैं, ये रहा माइनस और ये रहा एलिगेटर वाला प्लस। इसे साइड में कर देते हैं। ब्लूटूथ मोड। दोस्तों मेरा ब्लूटूथ सिस्टम ऑन हो गया है और अब बारी आती है यहाँ पर इसे कनेक्ट करने की। तो कनेक्ट भी मैं कर ही लेता हूँ। और जैसा कि मेरा ये मोबाइल फ़ोन आप देख रहे हैं जो मैंने कुछ दिन पहले यूज़ करने के लिए बनाया हुआ था, तो काफ़ी मस्त चल रहा है अभी तक यार। इसकी बैटरी भी बहुत दमदार है। चलिए अब अभी इसे कनेक्ट कर लेते हैं और कनेक्ट करके कोई एक मस्त सा म्यूज़िक बजा लेते हैं। वैसे नो कॉपीराइट म्यूज़िक ही मैं बजाता हूँ क्योंकि भाई आजकल यूट्यूब बहुत तगड़ा स्ट्रिक्ट हुआ है।
दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए।